राधे राधे। आज हम सीखेंगे मुकुल मुद्रा, जिसको हम समान मुद्रा भी कहते हैं। ये हमारे शरीर में वायु को बैलेंस करती है, वात पित्त कफ तीनों को ही बैलेंस करती है। ये हमारे सातों चक्रों को भी बैलेंस करती है। इसको हम बनाएंगे कैसे? दोनों हाथों की सारी उंगलियों को एक जगह इकट्ठा करना। ये एक फूल के समान, फूल की कली के समान हो गई। इसको इसीलिए मुकुल मुद्रा भी कहते हैं। इस प्रकार से रख के अपने हाथों को सामने रख के आराम से सीधे बैठकर इसे हम 10 मिनट एक्टिवेट करेंगे। 10 मिनट करें, इससे ज़्यादा कर सकें तो वो भी करें। अगर कहीं भी उसी समय कहीं दर्द हो रहा हो तो 10 मिनट के बाद इसे उस जगह पे लगाएं। जैसे सर पे दर्द हो रहा हो तो जिस जगह दर्द हो उसको वहाँ पर हमें